अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हिंदी स्पीच थेरेपी के इस वीडियो में फिर से आपका खैर मकदम है। दोस्तों आज की वीडियो में हम एक नया टॉपिक लेके आए हैं जिसमें हम बात करेंगे नेज़ल साउंड के ऊपर। क्या होता है जो जिनको नेज़ल साउंड की प्रॉब्लम होती है यानी कि वो कहते हैं सर क्लैरिटी नहीं है, तो क्या होता है उनकी जो एयर है नाक से निकल रही होती है। कुछ केस में तो ये होता है कि कुछ कॉन्सोनेंट ये ऐसे होते हैं जिसमें एयर नाक से निकलती है, ठीक है? जैसे कि न हुआ, ठीक है? म हुआ, इसमें नाक से निकलती है। लेकिन कइयों की प्रॉब्लम ये होती है कि ल में भी नाक से निकलती है, तो ल की जगह न निकलता है। लेकिन बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनकी सारी की सारी जो एयर है वो नेज़ल साउंड से ही आते हैं, तो उनको नेज़ल साउंड के जैसे उनको जैसे मेरा नाम रमेश कुमार है, मैं बिहार का रहने वाला हूँ। वो इस तरह की साउंड निकलती है। तो आज हम उसके बारे में डिस्कशन करेंगे कि उसमें किस तरह से प्रॉब्लम होती है और किस तरह से हमें काम करना होता है। देखिए दोस्तों, हम जो कुछ भी बातचीत करते हैं, जो हमारी साउंड निकलती है वो हमारी एयर से निकलती है, यानी कि हमारी एयर या मतलब एयर निकलती है और हम उससे बोलते हैं। अब जब एयर निकल रही होती है तो यहाँ वोकल कॉर्ड होते हैं, वोकल कॉर्ड जब मिलते हैं तो उसमें साउंड बन जाती है, यानी कि एयर में साउंड बन जाती है। जैसे मैंने बोला, मेरा नाम रमेश कुमार है, इसमें मेरे वोकल कॉर्ड नहीं मिले। अब मैं बोलता हूँ मेरा नाम रमेश कुमार है, तो मेरे इसमें वोकल कॉर्ड यानी साउंड के साथ वोकल कॉर्ड मिल गए, तो सॉरी एयर के साथ वोकल कॉर्ड मिल गए तो साउंड भी आ गई। अब जब हमारे कॉन्सोनेंट लगते हैं ऊपर ल म स ट प ल क, तो यानी कि टंग पोजीशन जो होती है, लिप्स मिलते हैं तो उस हिसाब से कॉन्सोनेंट बन जाते हैं, ठीक है? अब क्या होता है कुछ केसेस में तो ये होता, कुछ कॉन्सोनेंट में तो होता है कि एयर को नाक से निकलना होता है, जैसे कि मैंने बताया म और न, ठीक है? और ज़्यादातर जो एयर होती है मुँह से निकलती है। जिनको नेज़ल साउंड की प्रॉब्लम होती है उसमें सारी की सारी एयर नाक से निकलती है। आज मैं बाज़ार जा रहा था, वहाँ पर मैं कहने लगा कि ये तुम क्या कर रहे हो? ठीक है? तो हमें इसमें करना क्या है, यानी कि जो हमारी एयर आ रही है, तो जो नाक से जा रही है वो हमें मुँह से करना है, ठीक है? तो इसमें कुछ एक्सरसाइज़, कुछ थेरेपी है, वो हमें उसकी प्रैक्टिस करनी है। एक तो नाक से साँस लेना है और मुँह से छोड़ना है। ठीक है? एक हमने करनी है, ये प्रैक्टिस होगी। एक हमने प्रैक्टिस करनी है, मुँह को ओपन करना है। ठीक है? ये हमें प्रैक्टिस करनी है, या हमें 10-10 के 3 या 4 सेट हम कर सकते हैं, ठीक है? और नेक्स्ट हमारी जो प्रैक्टिस रहेगी वो रहेगी, हमें नाक से वाइब्रेशन के बाहर निकालनी है और तुरंत रोकनी है। जैसे ठीक है? नेज़ल में साउंड आएगी और मुँह से हमें निकालनी है, ठीक है? तो ये कुछ एक्सरसाइज बताइए, हालाँकि बहुत सारी एक्सरसाइज हैं, बाकी तो आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। उसमें भी आपके अकॉर्डिंग आपको टिप्स बता दिए जाएँगे, ठीक है? हमारे जो नंबर फ्लैश हो रहा है इस पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अब इसमें हम बात करते हैं स्पीच थेरेपी में नेक्स्ट स्टेप क्या करना है आपको। आपने जो भी बात करनी है, वर्ड्स की प्रैक्टिस करनी है, सेंटेंस की प्रैक्टिस करनी है, थोड़ा मुँह को ओपन करें। आज मैं बाज़ार जा रहा हूँ, मेरे पास कुछ काम है। यानी कि जब हम मुँह ओपन करते हैं तो मुँह खुलता है तो एयर जो निकल रही है वो मुँह के ज़रिए निकलती है, तो नेज़ल साउंड जो है वो उसमें इम्प्रूवमेंट आता है, ठीक है? एक आप इस क्या कर सकते हो कि जब भी आप प्रैक्टिस करो, जब भी आप प्रैक्टिस करो तो आपने कोशिश करनी है कि एयर मुँह से ही निकले। एयर मुँह से निकले, जितना ज़्यादा आप मुँह से निकालोगे उतना ज़्यादा अच्छा होगा और नेज़ल साउंड डे बाय डे में आपको इम्प्रूवमेंट नज़र आएगी। हो सकता है शुरू में आपको इम्प्रूवमेंट ना आए, लेकिन धीरे-धीरे इम्प्रूवमेंट आने लगेगी, ठीक है? इसके साथ जो नेक्स्ट चीज़ आपको करनी है, नाक से साँस लेना है और मुँह से छोड़ते बोलना है। वर्ड्स की प्रैक्टिस करनी है। मेरा कमाना, मुझे, ठीक है? ये आपको प्रैक्टिस करनी है और इससे पहले अगर इसमें इम्प्रूवमेंट ना हो तो इससे पहले एक आपको विदाउट साउंड करनी है, ठीक है? मेरा इस सिचुएशन में क्या होता है कि जब हम बिना साउंड के बोलते हैं पूरी हम एयर से बोल पाते हैं, और इसमें क्या होता है कि जब हम एयर से बोलते हैं तो सारा
जो एयर है मुंह से आती है। तो आप इस तरह से जो मैंने टिप्स बताए इस तरह से प्रैक्टिस कर सकते हैं। नेज़ल साउंड में काफ़ी ज़्यादा आपको इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा कि हमारे आप दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, अपनी काउंसलिंग करा सकते हैं और सेशन कोर्स ले सकते हैं जिसमें आपको काफ़ी हद तक मतलब 100% आपको ठीक कर दिया जाएगा। बाकी हमारी वीडियोस हैं और भी वॉइस क्लैरिटी के ऊपर हैं। आप हमारी चैनल की प्लेलिस्ट में जाएं और उसको आप देखें। उसमें हाउ टू क्लियर वॉइस के नाम से प्लेलिस्ट बनी है, उसमें जाके भी आप वीडियोस देख सकते हैं। और दोस्तों, अगर आप अभी तक हमारे इस चैनल बने हैं, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए ताकि उन लोगों को भी फ़ायदा हो सके जो इस प्रॉब्लम से ग्रसित हैं। क्योंकि क्या होता है कि स्पीच की प्रॉब्लम की वजह से लोगों में बहुत डिमोरलाइज़ होते हैं और वो सुसाइड करने के बारे तक सोच लेते हैं। तो आपको एक आपके लिए एक पुण्य का काम है कि जिस तरह अगर आप वीडियो शेयर करते हैं, लोगों को बताते हो, उनको इसको गाइड करते हो कि किस तरह से ठीक होएगा, या आप ये वीडियोज़ देखें, सर से कॉन्टैक्ट करें, तो उसमें बहुत अच्छा होगा। उसमें आपका भी फ़ायदा होगा और लोगों को फ़ायदा होगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए खुदा हाफ़िज़, बाय।